काम भैया जानक पर सब महिला लड़की नहीं है। अच्छा। बहुआई है, बूढ़े बड़ा सब खेत में जाते हैं। अब लेटरिन की फोटो कॉपी हम लोगन से लेकर जमा कर लिया, हम लोगों पैसा लो है निकाल। अच्छा। प्रधान अब वोट किसी काम ही नहीं करो है, फेर वोट मांगा नहीं है मोहरा पर उनको मुँह रहेगा वोट मांगन बा। अच्छा, कॉलोनी जो आवास आता है उसका 2.5 लाख या 2 लाख रुपए जो भी हो, वो तो खातों में होता होगा ना? खातम आओ तुमने तो ले लिया 30,000। 30,000 रुपए ले लिए? 30,000। आपने पूछा नहीं किस बात का पैसा ले रहे हो? अब काम मालूम हम तो बूझत हुए बताओ तो कहते हैं समझे नहीं करवाओ तुम तो लीवे करी कॉलोनी नहीं जो उनके चमचा रहा उन्हें दे सबका दोनों दे ये मुद्दे की देख करी। अच्छा। समझ लो ना दो कहूँ कुछ चुनाई मिलो है सारो कहूँ 1 रुपया फायदा नहीं कोई। अच्छा। हाँ। एक शौचालय है उसका हम आपको बता देते हैं जो निर्माण कार्य पूरा नहीं हुआ है और ये इसका भी दरवाजा टूटा और पूरा निर्माण न होने के बाद इसमें पैरा रखा गया। छत का अता पता नहीं है कहाँ है क्या, कुछ भी कोई नहीं ठिकाना है इस गांव का। जनता पीछे खड़ी है। 5 सालों के बाद आज आवाज उठाने के लिए ये लोग आगे आए हैं। तब ये चुनाव जब आने को है, ऐसे में नए प्रधान होंगे, नए वादे होंगे और सभी लोग अपनी नए वादे करेंगे कि हम चुनाव जीतेंगे।